नमस्कार दोस्तों, क्विक कंसेप्ट चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं जो कि आगामी सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। इसमें से एक क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। 1 से 20 तक का वीडियो बनाकर मैं डाल चुका हूँ। वीडियो लिस्ट में जाकर आप वीडियो से देख सकते हैं। और यहाँ पे 31 से आज बताने वाले हैं। ये है टॉपिक है भारत के प्रमुख शोध संस्थान। क्या है टॉपिक? भारत के प्रमुख शोध संस्थान। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल 31 नंबर सवाल है, टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च है कहाँ पे है? तो मुंबई में। अगला सवाल है 32 नंबर, भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान है कोलकाता में। अगला सवाल है, इंडियन सिक्योरिटी प्रेस कहाँ है? तो इंडियन सिक्योरिटी प्रेस है नासिक रोड, पुणे में। 34 नंबर सवाल है, उच्च अक्षांश अनुसंधान प्रयोगशाला। क्या? उच्च अक्षांश अनुसंधान प्रयोगशाला कहाँ पे है? तो है गुलमर्ग में। 35 नंबर सवाल है, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान कहाँ पे है? संस्थान कहाँ पे है? तो है मैसूर में। क्या है? केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो है मैसूर में। 36 नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ है? क्या है? केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो है नागपुर में। 37 नंबर सवाल है, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान है रुड़की में। 38 नंबर सवाल है, औद्योगिक विज्ञान अनुसंधान केंद्र है? तो औद्योगिक विज्ञान केंद्र है लखनऊ में। 39 नंबर सवाल है, केंद्रीय कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो है कोलकाता में। क्या है? केंद्रीय कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो कोलकाता में। 40 नंबर सवाल है, कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पे है? क्या है? कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पे है? तो है हैदराबाद में। 41 नंबर सवाल है, केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान है क्राईकुडी। 42 नंबर सवाल है, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग। क्या है? भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग कहाँ पे है? तो है कोलकाता में। अगला सवाल है 43 नंबर, केंद्रीय आंतरिक इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? केंद्रीय आंतरिक इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो है दुर्गापुर में। 44 नंबर सवाल है, केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? क्या है? केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो कोलकाता में। 45 नंबर सवाल है, केंद्रीय नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो है भावनगर। क्या है? केंद्रीय नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो भावनगर। अगला है, सेंटर फॉर DNA फिंगर प्रिंटिंग एंड डायग्नोस्टिक्स कहाँ पे है? तो है हैदराबाद में। क्या है? सेंटर फॉर DNA फिंगर प्रिंटिंग एंड डायग्नोस्टिक्स कहाँ पे है? तो है हैदराबाद में। 47 नंबर सवाल है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण कहाँ पे है? तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण है नई दिल्ली में। 48 नंबर सवाल है, राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? तो राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र है गुरुगांव में। अगला सवाल है 49 नंबर, राष्ट्रीय भूभौतिक अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो राष्ट्रीय भूभौतिक अनुसंधान संस्थान है हैदराबाद में। 50 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड कहाँ पे है? तो भारतीय इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड है जलाहली। 51 नंबर सवाल है, केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान है कसरगोडा। कसरगोड। क्या है? केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो है कसरगोड। 52 नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान है कटक में। 53 नंबर सवाल है, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान है शिमला में। 54 नंबर सवाल है, भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ पे है? तो भारतीय दलहन शोध संस्थान है कानपुर में। 55 नंबर सवाल है, दृष्टि विकलांग हेतु राष्ट्रीय संस्थान। क्या है? दृष्टि विकलांग हेतु राष्ट्रीय संस्थान कहाँ पे है? तो देहरादून में। 55 नंबर सवाल है, केंद्रीय जल एवं विद्युत अनुसंधान केंद्र है। क्या है? केंद्रीय जल एवं विद्युत अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? तो खागरबसला में।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। और अगर आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगामी एग्जाम से रिलेटेड जो भी नई वीडियो अपलोड हो जिससे आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हुआ तो आप हर नए वीडियो को देख पाएंगे। अगर आपके मन में किसी प्रकार का सवाल है तो इस वीडियो के नीचे जाके कमेंट बॉक्स में आप अपना कमेंट करके पूछ सकते हैं।